subscribe to my channel and hit the bell icon. Hello students, welcome to my channel. In this video we are going to solve some number second of exercise 3.3. ਇਸ ਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਇਕੁਏਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ m ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦੋਵਾਂ ਇਕੁਏਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਮੈਥਡ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਬਸਟੀਟਿਊਟ ਮੈਥਡ, ਰਾਈਟ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲੇ ਸਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਸਬਸਟੀਟਿਊਟ ਮੈਥਡ 'ਚ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਨੇ ਐਕਸ ਜਾਂ ਵਾਈ ਦੀਆਂ ਉਹ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਦੂਜੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰਨੇ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਮੈਂ 3y ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ, ਤਾਂ 2x ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ 11 ਮਾਈਨਸ 3y। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਕੰਪਲੀਟ 2x ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਇੱਥੇ ਪੁੱਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਐਕਸ ਕਿੱਦਾਂ ਕੱਢਾਂਗੇ, ਆਹ 2y ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰ ਦਿਓ, ਉਰੇ 2x ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ 2 ਆ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਉਹ ਫਾਈਂਡ ਕਰ ਲਈ ਆ। ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਆ ਅਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਇਸ ਵਾਲੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ, 2 ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਪਲੇਸ ਆਫ ਐਕਸ, ਇਹ ਵਾਲੀ ਵੈਲਿਊ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫਿਲਅਪ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, 11 ਮਾਈਨਸ 3y ਓਵਰ 2, 4y ਮਾਈਨਸ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਇਜ ਈਕੁਅਲ ਟੂ ਮਾਈਨਸ 24 ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼। 2 ਨਾਲ 2 ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਬੱਚਿਆ ਇੱਥੇ, ਇੰਪਲਾਈਜ਼ 11 ਮਾਈਨਸ 3y ਮਾਈਨਸ 4y ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ ਮਾਈਨਸ 24। ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਨੰਬਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਲਾਈਕ ਟਰਮਸ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵਾਈ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਵੇਰੀਏਬਲ ਆ ਤਾਂ ਐਡ ਅਪ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਦੋਵੇਂ, ਮਾਈਨਸ 3y ਮਾਈਨਸ 4y ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਮਾਈਨਸ 7y। ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਨੂੰ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਦੇ ਵੱਲ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ ਦੁਬਾਰਾ 24 ਮਾਈਨਸ ਦਾ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਰਹੇਗਾ, 11 ਇੱਥੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੈ ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਾਈਨਸ 7y ਬੋਥ ਵਿਲ ਐਡ ਅਪ ਮਾਈਨਸ 35, ਮਾਈਨਸ ਇਹ ਮਾਈਨਸ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ, 7 ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਧਰ ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ, 7 ਇੱਥੇ ਮਲਟੀਪਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ 35 ਓਵਰ 7, ਤਾਂ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੋ ਜਾਏਗੀ 5। ਠੀਕ ਹੈ, ਵਾਈ ਦੀ 5 ਆ ਗਈ। ਹੁਣ ਇਹ ਵਾਈ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਹੈ ਇੱਥੇ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਜਿੱਥੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਤਾਂ ਐਕਸ ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ ਕਿੰਨਾ ਜਾਏਗਾ, 11 ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਮਾਈਨਸ 3 ਇਨ ਪਲੇਸ ਆਫ ਵਾਈ, ਵੈਲਿਊ ਫਿਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜੋ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੋਈ ਹੈ 5, ਓਵਰ ਓਵਰ ਕਿੰਨਾ ਹੈਗਾ 2। ਠੀਕ ਹੈ, ਓਵਰ ਕਿੰਨਾ 2 ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ 11 ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਮਾਈਨਸ 3 5 15 ਓਵਰ 2, 11 ਵਿੱਚੋਂ 15 ਮਾਈਨਸ ਕਰਾਂਗੇ ਮਾਈਨਸ 4 ਓਵਰ 2, ਅਤੇ ਮਾਈਨਸ 4 ਓਵਰ 2 ਆਂਸਰ ਆ ਜਾਏਗਾ ਮਾਈਨਸ 2। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਆ ਗਈ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਕਸ ਅਤੇ ਵਾਈ ਦੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਆਈਆਂ ਨੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪੁੱਟ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹ ਵਾਲੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ m ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ m ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਇੱਥੇ ਫਾਈਂਡ ਹੋਊਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਨ ਪਲੇਸ ਆਫ y ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ y ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਿਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿੰਨੀ ਆਈ ਸੀਗੀ 5, ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ m ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼, ਇਨ ਪਲੇਸ ਆਫ x ਤਾਂ x ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਿਲ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਮਾਈਨਸ 2 ਪਲੱਸ 3 ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼। ਹੁਣ ਸੋਲਵ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ, ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ 3 ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਨੂੰ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਦੀ ਸਾਈਡ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਪਲੱਸ 3 ਇੱਧਰ ਅੱਗੇ ਮਾਈਨਸ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, 5 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 3 ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਮਾਈਨਸ ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ ਮਾਈਨਸ 2, m ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮਲਟੀਪਲੀ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਮਾਈਨਸ 2m। ਠੀਕ ਹੈ, 5 ਵਿੱਚੋਂ 3 ਮਾਈਨਸ ਕਰਾਂਗੇ 2 ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ ਮਾਈਨਸ 2m, ਜਿਹੜਾ ਮਾਈਨਸ 2 ਹੈ ਇਹ m ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਮਲਟੀਪਲੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਡਿਵਾਈਡ, ਤਾਂ 2 ਓਵਰ ਮਾਈਨਸ 2 ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਇੱਧਰ ਬਚਿਆ m, ਤਾਂ 2 ਨਾਲ 2 ਕੈਂਸਲ ਆਊਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ m ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆਏਗੀ, ਨੈਗੇਟਿਵ 1 ਮਾਈਨਸ ਦਾ 1। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੌਜ਼ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕਾਪੀ 'ਤੇ ਰਾਈਟ ਡਾਊਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥਰਡ ਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਰਡ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ, ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇਕੁਏਸ਼ਨ 'ਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੈਥਡ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਸਬਸਟੀਟਿਊਟ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫਸਟ ਸਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਪਾਰਟ ਦਾ,
द डिफरेंस बिटवीन टू नंबर इज 26 एंड वन नंबर इज 3 टाइम्स द अदर, फाइंड दैम. कि दो नंबर ने, दोवा नंबर का डिफरेंस है जो वो हैगा 26, ठीक है, तो वन नंबर इज 3 टाइम्स अदर. उन्होंने एक नंबर जो ग्रेटर नंबर है वो छोटे नंबर ना 3 टाइम्स का 3 गुना व्डा, तो नंबर फाइंड करने हैं. ठीक है, स्टार्ट करते हैं सोल्यूशन. तो लैक्ट कर लो नंबर, लैट द नंबरस, दो नंबर ने तो एक एक्स लैट कर लिया, एक वाई लैट कर लिया. ठीक है ना, हुण आपां नूं कंडीशनस कीतियां हुई ने अकॉर्डिंग टू कंडीशन. कंडीशन की है कि डिफरेंस, डिफरेंस मतलब हुंदा जो सबट्रैक्शन है दोवें नंबर की, वह कि 26. दोवें नंबर का डिफरेंस आ मतलब एक्स माइनस वाई, दोवें नंबर का डिफरेंस वह कि 26. ठीक है, हुण मैं एक्स नूं अगे रख रहा, यदा मतलब एक्स जो ग्रेटर नंबर है, ग्रेटर नंबर विच्चों अगर आपां समोलर नंबर माइनस करते हैं तो जो डिफरेंस वो कि आ रहा 26 आ रहा. हुण दूजी कंडीशन की है, वन नंबर इज 3 टाइम द अदर, इसका मतलब की बनया कि एक्स इज ईक्ल टू 3 टाइम्स अदर. वन नंबर जो ग्रेटर नंबर आ इज ईक्ल टू पा दो 3 टाइम्स द अदर नंबर. ठीक है, तो जो ग्रेटर नंबर आ वो समोलर नंबर का की आ 3 टाइम्स. इस तरह साड़ियां जो दो इक्वेशन ने बन चुकी हैं. कंडीशन चंगी तरीके पढ़ना समझना तो इक्वेशन कन्वर्ट कर देना. हुण असीं इन्हां इक्वेशन सोल्व करके एक्स ते वाई की वैल्यू फाइंड करेंगे बाई यूजिंग सबस्टीट्यूट मैथड. हुण देखो तुसीं देखोगे कि जिहड़ी सैकेंड इक्वेशन आ इहदे विच ऑलरेडी एक्स की वैल्यू साडे कोल गिवन आ कि एक्स की इज इक्वल टू आ 3 वाई दे. डायरैक्ट की आ फस्ट इक्वेशन विच पुट कर दो वैल्यू नूं इन प्लेस ऑफ एक्स, एक्स की जगह ते असीं पुट कर देंगे 3 वाई माइनस वाई एज इट इज इक्वल टू 26, राइट. ठीक है, 3 वाई विच्चों वाई माइनस करेंगे रह जाएगा 2y इज ईक्ल टू 26, 2 नूं शिफ्ट करेंगे डिवाइड कर जाएगा तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी 26 बाय 2 मीनस के 13, y की वैल्यू 13 आ गई. ठीक है, हुण ये y की वैल्यू इत्थे पुट कर सकते हैं, x की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं. ठीक है, तुसीं चाहो तो y की वैल्यू इत्थे पुट कर दो, भावें जिथे मर्जी पुट कर दो. ठीक है, तो मैं इत्थे सैकेंड इक्वेशन विच पुट करन जा रहा इहनूं. ठीक है, पुट इन सैकेंड, पुट दिस वैल्यू इन सैकेंड, x as it is equal to 3 as it is, in place of y कितना फिल कर देंगे 13 सॉरी. ठीक है, 313 इज 39, तो x की वैल्यू कितनी आ गई 39. x से y से की लेट कीती सी, नंबर लेट कीती सी, सो नंबर्स आर, नंबर्स केड़े केड़े आ गए, एक 13 एक 39. ठीक है, इस तो बाद जो नैक्सट सम है वह भी इदा ही है. द लार्जर द सप्लीमेंटरी एंगल्स एक्सीड द समोलर बाय 18. सप्लीमेंटरी एंगल्स ने, पहली गल तो सप्लीमेंटरी एंगल किनू कहते हैं, वो दो एंगल्स जिन्हों का जरा जोड़ा समेशन आ कि हो 180 डिग्री, उन्होंने सप्लीमेंटरी एंगल कहते हैं. तो असू फाइंड करना, तो लैट कर लेंगे एंगल्स, तू पता हो सप्लीमेंटरी एंगल्स किन्ने होंगे, पेयर नूं कहिंदे आ. ठीक है, तो लैट कर लो एंगल, एक एक्स मान लो एक वाई, क्योंकि दोवें एंगल्स सप्लीमेंटरी ने. जिवें इदा देखो, ठीक है, आ मान दो एंगल ने, एक आ वाला एंगल एक आ वाला एंगल, इहनूं एक्स मान लिया वाई मान लिया, जां इहनूं एक्स मान लो इहनूं वाई मान लो. ठीक है, दोवां दा सम आ उह किन्ना होणा चाहीदा 180, मतलब कि लीनियर पेयर बननी चाहिए है उन्होंने दोवें एंगल्स की, उन्होंने सप्लीमेंटरी बोलते हैं. तो एक मैं एक्स मान लिया, एक वाई मान लिया, क्योंकि दोवें सप्लीमेंटरी ने, इट मीनस दोवां दा सम होगा किन्ना होना चाहिए 180 डिग्री. ये तो कंडीशन इतने नहीं गिवन हैगी, तो पता होगा कि एंगल सप्लीमेंटरी ने, इस करके दोवें जो सम होगा वो 180 डिग्री होगा. उस तो बाद दूसरी कंडीशन देखो की है, द लार्जर द सप्लीमेंटरी एंगल एक्सीड द समोलर बाय 18. इन दोवों जो लार्जर एंगल आ, हूँ लार्ज जिन्हों मर्जी मान लो, एक्स मान लो वाई मान लो, मैं चलो मैं वाई मान रहा, कि जो लार्जर एंगल आ वो एक्सीड करता, एक्सीड हों ज़्यादा वध होना वड्डा होना. ठीक है, किन्ना वड्डा, छोटे नालों 18 मोर. लार्जर एंगल इज 18 मोर दैन द समोलर एंगल, मतलब जो मतलब ही बने इस लाइन का, मतलब कि वड्डा एंगल आ वह छोटे नालों एक्सीड कर रहा है, एक्सीड मतलब तो ज़्यादा किन्ना ज़्यादा 18 डिग्री ज़्यादा. तो आह वाली कंडीशन बन गई. ठीक है, हुण ए वाली हैगी इक्वेशन फस्ट, ए वाली हैगी इक्वेशन सैकेंड,
ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸੈਕਿੰਡ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਆ, ਸੈਕਿੰਡ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਅਸੀਂ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੱਢ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਵਾਈ ਇਜ਼ ਈਕਲ ਟੂ ਕਿਹਦੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਐਕਸ ਪਲੱਸ 18 ਦੀ। ਤਾਂ ਇਸ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਨੂੰ ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਿਓ ਇੱਥੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਕਸ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਲਿਖਾਂਗੇ, ਪਲੱਸ ਇਨ ਪਲੇਸ ਆਫ ਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਇਹ ਵਾਲੀ, ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਿਓ। ਕਿੰਨਾ, ਐਕਸ ਪਲੱਸ 18 ਇਜ਼ ਈਕਲ ਟੂ 180 ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼। ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਲਿਊ ਫਿਲ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਸੈਕਿੰਡ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੱਢੀ ਆ, ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਓ। ਐਕਸ ਵਿੱਚ ਐਕਸ ਐਡ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਣ ਜਾਏਗਾ 2x। 18 ਇਹਦੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰੋ, ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਨੂੰ ਕੋਂਸਟੈਂਟ ਦੇ ਵੱਲ, ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਮਾਈਨਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ 2x ਇਜ਼ ਈਕਲ ਟੂ 180 ਵਿੱਚੋਂ 18 ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਿਓ। 180 ਵਿੱਚ 18 ਮਾਈਨਸ ਕਰੋਗੇ ਆਜੂਗਾ 162, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਕਸ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਤਾਂ 2 ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰੋ, 2 ਇੱਧਰ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਧਰ ਐਕਸ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇਹ। 162/2 ਆ ਜਾਏਗਾ 81। ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਗਈ 81, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਈ ਆ 81, ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪੁੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਦੇਖੋ ਸੈਕਿੰਡ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵਾਈ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਲਿਖੂੰਗਾ ਮੈਂ, ਇਜ਼ ਈਕਲ ਟੂ ਇਨ ਪਲੇਸ ਆਫ ਐਕਸ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਐਕਸ ਦੀ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਿਓ 81 ਪਲੱਸ 18, ਇਹ ਆ ਜਾਏਗਾ ਤੁਹਾਡਾ 99, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ 99। ਐਕਸ ਅਤੇ ਵਾਈ ਅਸੀਂ ਕੀ ਇਲੈਕਟ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ, ਐਂਗਲ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਐਂਗਲਸ ਆਰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਐਂਗਲਸ ਨੇ, ਇੱਕ ਹੈਗਾ 81, ਇੱਕ ਆਏਗਾ 99, ਠੀਕ ਹੈ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੌਜ਼ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕਾਪੀ 'ਤੇ ਉਤਾਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਨੈਕਸਟ ਜੋ ਸਮ ਹੈਗਾ, ਸਮ ਨੰਬਰ 3, ਇਸ ਟਾਈਪ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ 3.1 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਦਾ ਕੋਚ ਆਫ ਕ੍ਰਿਕਟ ਟੀਮ ਬਾਏ 7 ਬੈਟਸ ਐਂਡ 6 ਬਾਲਸ ਫੋਰ ਰੁਪੀਜ਼ 3800, ਲੇਟਰ ਸ਼ੀ ਬਾਏ 3 ਬੈਟ ਐਂਡ 5 ਬਾਲਸ ਫੋਰ ਰੁਪੀਜ਼ 1750, ਫਾਈਂਡ ਦਾ ਕੋਸਟ ਆਫ ਬੈਟ ਐਂਡ ਬਾਲ। ਬੈਟ ਐਂਡ ਬਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਸਟ ਆ ਅਸੀਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸਲਿਊਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ, ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟਾਈਪ ਆ ਇਹ, ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ। ਤਾਂ ਲੈਟ ਕਰ ਲਓ ਕੋਸਟ ਆਫ 1 ਬੈਟ, ਇੱਕ ਬੈਟ ਦੀ ਕੋਸਟ ਲੈਟ ਕਰ ਲਈ ਐਕਸ, ਐਂਡ ਲੈਟ ਕੋਸਟ ਆਫ 1 ਬਾਲ ਕਿੰਨੀ ਮੰਨ ਲਈ ਵਾਈ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੀ ਲੈਟ ਕਰ ਲਓ। ਫਸਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੋਚ ਆ ਉਹਨੇ 7 ਬੈਟ ਖਰੀਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਬੈਟ ਦੀ ਕੋਸਟ ਹੈਗੀ ਐਕਸ ਰੁਪੀਜ਼, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ 7 ਬੈਟ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ 7x, ਐਂਡ ਪਲੱਸ ਪਾਲੋ ਨਾਲ, ਜਿੱਥੇ ਐਂਡ ਹੈਗਾ ਕੀ ਕਰ ਦੇਣਾ ਪਲੱਸ। 6 ਬਾਲਸ ਖਰੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਬਾਲ ਦੀ ਕੋਸਟ ਹੈਗੀ ਵਾਈ ਰੁਪੀਜ਼, ਤਾਂ 6 ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਜੂਗੀ 6y, ਟੋਟਲ ਕਿੰਨਾ ਬਣਦਾ ਹੈਗਾ 3800, ਇਹ ਬਣ ਗਈ ਸਾਡੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਫਸਟ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੇਟਰ ਸ਼ੀ ਬਾਏ 3 ਬੈਟ, 3 ਬੈਟ ਦੀ ਕੋਸਟ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈ 3x, ਐਂਡ ਪਲੱਸ ਕਰ ਦਿਓ 5 ਬਾਲਸ 5y, 3 ਬੈਟ ਦੀ ਕੋਸਟ ਹੋ ਗਈ 3x ਅਤੇ 5 ਬਾਲਸ ਦੀ ਕੋਸਟ ਹੋ ਗਈ 5y, ਅਤੇ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨਾ ਬਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ 1750, ਇਹ ਬਣ ਗਿਆ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਸੈਕਿੰਡ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੌਜ਼ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਮ ਨੂੰ ਖੁਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਰਾਈਟ। ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਮ ਨੂੰ। ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਐਕਸ ਦੀ, ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ 'ਚੋਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ। ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਜਿਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਮਰਜ਼ੀ ਵੈਲਿਊ ਕੱਢ ਲਓ, ਐਕਸ ਦੀ ਕੱਢ ਲਓ, ਵਾਈ ਦੀ ਕੱਢ ਲਓ, ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਲਓ, ਭਾਵੇਂ ਸੈਕਿੰਡ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਵਾਈ ਵਾਲੀ ਟਰਮ ਨੂੰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰੂੰਗਾ। ਤਾਂ ਆ ਜਾਏਗਾ 7x ਇਜ਼ ਈਕਲ ਟੂ 3800 ਮਾਈਨਸ 6y, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹ 7 ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਕੱਲੀ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਤਾਂ 7 ਆ, 7 ਵੀ ਇੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਧਰ ਐਕਸ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇਹ ਮਲਟੀਪਲਾਈ। ਤਾਂ ਐਕਸ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਜਾਏਗੀ, ਐਕਸ ਇਜ਼ ਈਕਲ ਟੂ 3800 ਮਾਈਨਸ 6y/7। ਇਸ ਅਸੀਂ ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਮਾਰਕ ਕਰ ਲੈਣਾ ਇੱਦਾਂ ਬਾਕਸ ਦੇ ਅੰਡਰ। ਹੁਣ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਅਸੀਂ ਸੈਕਿੰਡ ਇਕੁਏਸ਼ਨ 'ਚ ਫਿਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਇੱਥੇ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਫਸਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ 'ਚੋਂ ਵੈਲਿਊ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸੈਕਿੰਡ 'ਚ ਪੁੱਟ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਸੈਕਿੰਡ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਫਸਟ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਰਾਈਟ। ਹੁਣ ਵੈਲਿਊ ਪੁੱਟ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਸੈਕਿੰਡ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 3, ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਇਨ ਪਲੇਸ ਆਫ ਐਕਸ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਅਸੀਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਾਂਗੇ 3800 ਮਾਈਨਸ 6y/7 ਪਲੱਸ 5y, ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਇਜ਼ ਈਕਲ ਟੂ 1750 ਇੰਪਲਾਈਜ਼। ਦੇਖੋ ਅਗਰ ਇੱਥੇ ਕਟਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਟਿੰਗ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ,
ठीक है, अगर नहीं हो रही तो की करना पैना सानू, जो 3i नू अंदर ब्रैकेट ना मल्टीप्लाई करेंगे, 3 नू करेंगे 3800 ना मल्टीप्लाई, बन जाएगा 0 0, 3 8 24, 2 कैरी आ जाएंगे, 3 9 11, ठीक है। फिर 3 नू करेंगे 6y ना मल्टीप्लाई, बन जाएगा 18y, अरे ओवर 7 आ ये नाल दे इथे लगाना, राइट। 3 नू कर लिया ब्रैकेट ना मल्टीप्लाई, प्लस 5y जेड़ा इथे आ जाएगा, इस दे ओवर 7 नहीं आएगा, इस दे ओवर 1 आएगा, ठीक है। इजिकल टू 1750, इजिकल टू 1750, ठीक है। उस तो देखो ये जो दोवें टर्म्स लाइक टर्म्स ने वाई वाली ने ना, असं हले इन्हों प्लस माइनस नहीं कर सकते क्योंकि डिनोमीनेट सेम नहीं है। तो पहले करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई डिनोमीनेटर इक्वेट करने के लिए, दैन असं फिर इन्होंने सोल्व करा, अड़ा वन आ वन तुम आप पूरी टर्म के नाल करा मल्टीप्लाई नहीं रह जाएगा, तो लिख देंगे इन्हों 1140 माइनस 18y, 7 नू करांगे 5y नाल मल्टीप्लाई जदों तो बन जाएगा ये प्लस द 35y ओवर, नीचे वाले ऐसे होंगे इतने 7 1 7 इज इक्वल टू 1750 इंप्लाइज। हुण देखो असीं लाइक टर्म्स नू प्लस माइनस कर सकते हैं, ठीक है। 35y दे विच्चों 18y माइनस कर देना तो बचेगा 17y, ठीक है। तो नाल तुहाडा हैगा 11400 प्लस द 11400 इज इक्वल टू ये 7 इत्थे अगे मल्टीप्लाई होना, उरे डिवाइड हो रहा सी, इधर की हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो कितना बन जाएगा देखो 0 7 5 35, 3 कैरी 7 7 49, 14 3 52, 5 कैरी 7 5 12 12250 आ जाएगा जो जी 7 ना मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। इनू इधर के माइनस कर दो, हूँ कॉन्सटेंट में कॉन्सटेंट की साइड लैके जावे 11400 12250 बिचों माइनस हो जाएगा, तो 17y इज इक्वल टू कितना आ गया 12250 माइनस 11400, ठीक है। माइनस करूँ कितना बचेगा देखो, ये बचेगा 6 7 8 850 आएगा माइनस करके, ठीक है। असी क्योंकि वाई की वैल्यू फाइंड करनी है तो 17 को शिफ्ट करना पड़ेगा, 17 वाई ना हो रहा मल्टीप्लाई तो उधर हो जाएगा डिवाइड, तो वाई इज इक्वल टू आ जाएगा 850 बाय 17, मीनस के 50 वाई की वैल्यू आ गई 50। वाई असी की लैक्ट किया कॉस्ट ऑफ द वन बॉल तो रुपीज 50 आ गया। हूँ असी एक्स की वैल्यू फाइंड करनी, कितना फाइंड करा, ये जी वाई की वैल्यू आई आ ये इत्थे पुट करो जिथे असी एक्स की वैल्यू कढ़ी हुई है, देखो ध्यान दो, ठीक है ना। तो एक्स नू एज इट इज लिखना, एक्स इज इक्वल टू 3800 माइनस 6 एज इट इज, इन प्लेस ऑफ वाई कितना फिल कर देंगे 50 ओवर 7 ना सॉल्व इट, 3800 माइनस 6 इंटू 50 ये बन जाएगा 300 ओवर 7, 3800 में 300 माइनस करेंगे एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा 3500 बाय 7, डिवाइड कर लो आ जाएगा 50, तो एक्स की वैल्यू आ गई 50। एक्स इलेक्ट किया कॉस्ट ऑफ द बैट, देयरफॉर कॉस्ट ऑफ बैट आ जाएगा रुपीस 500 एंड कॉस्ट ऑफ वन बॉल इज इक्वल टू रुपीस 50, ठीक है। इस तो बाद असं कर जा रहे हैं सम नंबर फोर्थ। फोर्थ सम दे विच थोड़ी हुण टाइप है, थोड़ी थोड़ा सा टफ आऊगा, हल्का जहा ध्यान रखना, ध्यान देना स्टेटमेंट ते। द टैक्सी चार्ज इन अ सिटी कंसिस्ट ऑफ अ फिक्स चार्ज टूगैदर विद द चार्ज फॉर द डिस्टेंस कवर्ड। For distance of 10 km, the charge paid is Rs. 105 and for 15 km, the charge is Rs. 155. Find the charge for 25 km. थोड़ा मैं शॉर्ट में लिखा इस स्टेटमेंट को, समझने की कोशिश करनी है कि अगर तुम कितने टैक्सी किराए पर करते हो, ठीक है, तो तुम दो तरीके का चार्ज देना पड़ेगा। दो तरीके का चार्ज किदा होगा, एक तो होगा फिक्स चार्ज जो कि फिक्स आ, भावें तुम जिन्ना मर्जी किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करो तो फिक्स चार्ज देना ही पड़ेगा। एक हैगा किलोमीटर के हिसाब नाल, ठीक है, दोवें चार्ज लगते हैं अगर तुम ट्रैवल करते हो कितने, ठीक है। कोई परसन अगर 10 किलोमीटर ट्रैवल करता तो उन्होंने 105 रुपये देने पैणगे, 105 रुपीज़,
ठीक है। अगर कोई पर्सन 15 किलोमीटर ट्रैवल करता तो उन्हें 155 रुपीज पे करने पैंते हैं। पता करो 25 किलोमीटर ट्रैवल कर लिए उन्हें कितने पैसे देने पैणगे। ठीक है, सब तो पहले तो असी 1 किलोमीटर का पता करांगे कि 1 किलोमीटर लिए कितना जिहड़ा चार्ज है वह लगता। ठीक है, तो दो तरह चार्ज ने, दोवें इलैक्ट कर लो सोल्यूशन। दो तरह के कि चार्ज ने, एक है फिक्स चार्ज, लैट द फिक्स चार्ज, फिक्स चार्ज लैट कर लिया एक्स। ये फिक्स चार्ज वो चार्ज है जिहड़ा कि हर परसन देना ही पड़ेगा, भावें वह 1 किलोमीटर ट्रैवल करता, भावें 2 किलोमीटर करता, भावें 10 किलोमीटर करता। ये चार्ज फिक्स है, इस तो बिना पर किलोमीटर चार्ज आ, पर किलोमीटर चार्ज मतलब कि फिक्स चार्ज देने तो बाद जिहड़े उस तो बाद भी किलोमीटर ट्रैवल करता कोई परसन उहदा जिहड़ा हैगा कॉस्ट फेयर आ वह भी हैगा, वह असीं लैट कर लिया वाई रुपीज़ वाई। अच्छा हुण सुधन ध्यान दो, ये चार्ज आ जो कि लगने लगना भावें तुसीं कार दे विच बैठ के वापस आ जाते हो फिर भी तुहानूं इह एक्स रुपीज़ देने पैणगे। अगर तुसीं ट्रैवल भी करते हो तो तुहानूं उस तो अलावा भी किलोमीटर हिसाब नाल जिहड़े वाई रुपीज़ जो देने पैंदे आ। राइट, हुण फस्ट कंडीशन देखो, कोई परसन आ वह 10 किलोमीटर ट्रैवल करता 10 किलोमीटर तो उन्हें पे करने पैंदे ने 105 रुपीज। ठीक है, 10 किलोमीटर के किन्ने पे करने पैंदे ने 105 रुपीज। हुण 105 रुपीज जिहड़ा टोटल किराया बनया, टोटल फेयर ज टोटल चार्ज बनया, ये किदा बनया होगा। देखो कोई परसन आ, पहला तो उन्हें फिक्स चार्ज दिता, हूँ जदों टैक्सी में बैठन लगे तो उन्हें की आ फिक्स चार्ज दिता टैक्सी वाले को, किन्ना एक्स रुपीज एंड प्लस पा लो इतने। फिर उन्हें 10 किलोमीटर ट्रैवल किया, एक तो जो टैक्सी में बैठे उन्हें जो फिक्स चार्ज से वो पे करता जदे। ठीक है, फिर उन्हें 10 किलोमीटर ट्रैवल किया, हम 1 किलोमीटर जो चार्ज है वो असी वाई रुपीज़ मनिया हुआ, तो 10 किलोमीटर का किन्ना आजूगा 10y। जिहड़ा फिक्स चार्ज सी वो तो लगन ही लगना, प्लस 10 किलोमीटर का जो किराया अलग तो बन गया 10y। इन्हों दोनों टोटल मिला के उन्हें किन्ने पे किए परसन ने 105 रुपये। एक होर परसन से, मान लो एक होर परसन से, उन्हें 15 किलोमीटर ट्रैवल किया तो उसका किराया कितना बनया 155 रुपीज़। मान लो जो सैकंड परसन सीगा जदों वो टैक्सी दे विच एंटर किया तो उन्हें पहला फिक्स चार्ज दिता होगा कितना एक्स रुपीज़। ये सेम रहना भावें कोई 10 किलोमीटर ट्रैवल करता, भावें कोई 15 किलोमीटर ट्रैवल करता, ये चार्ज फिक्स ही है उन्ना ही है। ठीक है, तो जो सैकंड परसन से वो जो एंटर किया टैक्सी के उन्हें पहला फिक्स चार्ज दिता एक्स रुपीज़ प्लस एंड फिर उन्हें 15 किलोमीटर ट्रैवल किया 15 किलोमीटर। 15 किलोमीटर का किन्ना फिर बनया होगा 15y, क्योंकि इसे 1 किलोमीटर का y मनिया हुआ तो 15 किलोमीटर का किन्ना बनया 15y। तो जो टोटल चार्ज आ वो किन्ना आया उसका 155। तो इस तरह असी दोवां इक्वेशनज नूं बना लांगे स्टेटमेंट की हैल्प दे नाल। हुण इन्हां इक्वेशनज नूं सॉल्व कर लो बाय यूजिंग सबस्टिट्यूट मैथड। फस्ट इक्वेशन दे विच्चों मैं एक्स की वैल्यू कढ़न जा रहा तो मैं 10y नूं शिफ्ट कर दूंगा तो एक्स किन्ना आ जाएगा, एक्स इज इक्वल टू 105 माइनस 10y। ए एक्स की वैल्यू इत्थे पुट कर दो सैकंड इक्वेशन दे विच एक्स की जगह पर। ठीक है, तो इन प्लेस ऑफ एक्स किन्ना फिल कर देंगे 105 माइनस 10y। आ जो 15y एज इट इज़ इक्वल टू 155 एज इट इज़। आ दोवें लाइक टर्म्स ने। ठीक है, 10y माइनस का 15y प्लस का, प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे बचेगा 5y। जरा कॉन्सटेंट है कॉन्सटेंट कॉन्सटेंट दे लैके जाओ 105 है जरा वो 155 दे विच्चों हो जाएगा माइनस, माइनस कर दो तो 5y इज इक्वल टू आ जाएगा 50। वाई फाइंड करना तो 5 में देख शिफ्ट कर दो डिवाइड हो जाएगा तो वाई की वैल्यू आ जाएगी 50/5 मीनस के 10। वाई सी की लैट किया, वाई सिलैक्ट किया चार्ज पर किलोमीटर। ठीक है, कि 1 किलोमीटर का किराया कि आ गया 10 रुपीज़। हुण असीं एक्स की वैल्यू फाइंड करनी, जिहड़ी वाई की वैल्यू है ये वाई की वैल्यू असीं पुट कर देंगे इत्थे जिथे एक्स की वैल्यू फाइंड की सी। ठीक है, ये वाली इक्वेशन दे विच इत्थे एक्स नूं एज इट इज़ लिखांगे 105 एज इट इज़ माइनस 10 इंटू इन प्लेस ऑफ वाई फिल कर देंगे 10 10 10 100 तो 105 विचों 100 माइनस हो जाएगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी 5। एक्स असीं सिलेक्ट किया फिक्स चार्ज, तो जो फिक्स चार्ज आ गया रुपीज़ 5, मतलब 5 रुपये फिक्स ने भावें
ट्रैवल करते हो भावें नहीं करते हैं। उस तो बाद चार्ज पर किलोमीटर, हरेक किलोमीटर का किराया कितना होगा, चार्ज पर किलोमीटर कितना आ गया रुपीज 10। वाई लाइट की ना वाई वैल्यू कितनी आई है 10। इस तो सू कहा गया से कहने 25 किलोमीटर का, मान लो कोई परसन आओ 25 किलोमीटर ट्रैवल करता था उन्होंने कितना चार्ज करना पेगा, तो लिखा सी चार्ज फॉर 25 किलोमीटर। पहली गल तो जो परसन 25 किलोमीटर ट्रैवल कर रहा है उन्होंने जो फिक्स चार्ज है देना पैना, मतलब 5 रुपीज प्लस एंड उस तो बाद उस तो अलावा 25 किलोमीटर का कितना किराया बनूगा 10 रुपये 10 रुपीज 1 किलोमीटर के चार्ज ने, तो 25 किलोमीटर का कितना बन गया 25 × 10 कर दो तो 5 रुपीज फिक्स चार्ज हो गया। 25 किलोमीटर का कितना फिर बनया 250, तो टोटल रुपीज कितना आ गया, टोटल चार्ज कितना गया 255। दिस इज द आंसर ऑफ द सम। इस तो बाद सम नंबर 5th है, स्टेटमेंट मैं इतने रीड कर दिना। अ फ्रैक्शन बिकम 9/11 इफ 2 इज एडेड टू बोथ न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर ऑफ द फ्रैक्शन। इफ 3 इज एडेड टू बोथ न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर ऑफ द फ्रैक्शन इट बिकम 5/6। फाइंड द फ्रैक्शन, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप है, ठीक है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू दे अगर आप देखिए। तो सोल्यूशन शुरू करते हैं, फ्रैक्शन फाइंड करने कहा गया दे विच, ठीक है। फ्रैक्शन दे विच एक न्यूमिनेटर होंदा एक डिनोमिनेटर होंदा, कहने का मतलब कि अगर तुसीं फ्रैक्शन फाइंड करनी है तो तुहानू न्यूमिनेटर ते डिनोमिनेटर पता होने चाहिए ने, तो असीं लैट कर लेंगे लैट न्यूमिनेटर ऑफ द फ्रैक्शन, लैट कर लिया एक्स, ठीक है, लैट डिनोमिनेटर ऑफ द फ्रैक्शन y। अगर असी न्यूमीनेटर नू x मानते हैं डिनोमीनेटर नू y मानते हैं तो फ्रैक्शन फिर की बन जाएगी x ओवर y। फिलहाल दे लई साडी ए फ्रैक्शन आ, ठीक है। अगर तुसी फ्रैक्शन नू फाइंड करना तो तुहानू x ते y दी वैल्यू पता होनी चाहिए आ, जिहड़ी कि असी फाइंड करांगे y यूजिंग सब्सटीट्यूशन मैथड। हुण कंडीशन देखो, अकॉर्डिंग टू कंडीशन फस्ट कंडीशन की आ, अ फ्रैक्शन बिकम 9/11 जी फ्रैक्शन आई फ्रैक्शन आ इट बिकम मतलब इज इक्वल टू कह लो 9/11 इस फ्रैक्शन ने 9/11 बन जाना, ये वाली फ्रैक्शन आई वो कदों 9/11 बन जाएगी इफ 2 इज एड टू बोथ न्यूमीनेटर एंड डिनोमीनेटर, अगर न्यूमीनेटर भी 2 ऐड कर देंगे तो डिनोमीनेटर भी 2 ऐड कर देंगे, न्यूमिनेटर भी 2 ऐड कर दो डिनोमीनेटर भी 2 ऐड कर दो, दैन जी फ्रैक्शन आ ए इज इक्वल टू आजूगी 9/11 दे। ये हैगी तुहाडी फस्ट कंडीशन। हुण इहनूं सॉल्व किदां करना, क्रॉस मल्टीप्लाई करांगे, लैफ्ट साइड का न्यूमीनेटर राइट साइड के डिनोमीनेटर मल्टीप्लाई होगा, तो लैफ्ट साइड का डिनोमीनेटर राइट साइड के न्यूमीनेटर मल्टीप्लाई होगा, मीनस क्रॉस मल्टीप्लाई 11 मल्टीप्लाई करना है एक्स प्लस 2 के नाल, फिर इज इक्वल टू 9 नू मल्टीप्लाई करना 9 मल्टीप्लाई y प्लस 2, ठीक है। 11 नू पूरी ब्रैकेट ना कर दो मल्टीप्लाई करना बनता है 11x प्लस 22 इज इक्वल टू 9 नू करेंगे ब्रैकेट ना 9y प्लस 18, 22 नू शिफ्ट करेंगे राइट साइड माइनस हो जाएगा तो लेफ्ट साइड बचेगा x 11x, 11x इज इक्वल टू 9y एज इट इज प्लस 18 एज इट इज माइनस 22, ठीक है। 11x अगेन एज इट इज इक्वल टू 9y, 18 विचों माइनस करांगे 22, 18 विचों 22 माइनस करांगे 4 बचेगा, ठीक है ना। इतों तुसीं x दी वैल्यू हुण तुसीं फाइंड कर लो, 11 नूं इधर शिफ्ट कर लो, 11 इधर हो जाएगा डिवाइड, तो एक्स आ जाएगा 9y माइनस 4/11। फस्ट कंडीशन तो असी की किया वाली एक एक्स की वैल्यू फाइंड कर ली फस्ट कंडीशन तो, हुण देखो सैकेंड कंडीशन की है, इतों स्टार्ट हो रही है सैकेंड कंडीशन। इफ 3 इज एड टू बोथ न्यूमीनेटर एंड डिनोमीनेटर, अगर तुम न्यूमीनेटर भी 3 ऐड कर दें तो डिनोमीनेटर भी 3 ऐड कर दें
इफ थ्री इज एडेड टू बोथ न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर दैन इट बिकम मतलब कि फ्रैक्शन की गल हो रही है कि फ्रैक्शन आ वह कि बराबर आ जाएगी 5/6 इफ थ्री इज एडेड टू बोथ न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर दैन द फ्रैक्शन बिकम 5/6 अगेन क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे इतने 6 नूं करेंगे मल्टीप्लाई एक्स नाल भी तो 3 नाल भी 6 मल्टीप्लाई हो गया एक्स प्लस 3 दे नाल इज इक्वल टू 5 मल्टीप्लाई होएगा वाई प्लस 3 नाल ठीक है मल्टीप्लाई कर लो बन जाएगा 6x प्लस 18 इज इक्वल टू 5y प्लस 15 दोनों नाल मल्टीप्लाई होएगा 5y 15 एक्स की वैल्यू इतने असं पुट कर सकते हैं ठीक है 15 चाहो तो जो है 18 शिफ्ट कर दो इधर ठीक है माइनस का हो जाएगा 6 उदा ही ये वाला ठीक है इन प्लेस ऑफ एक्स एक्स की जगह जी एक्स की वैल्यू कड़ी हुई है इन अभी पुट कर देंगे सबस्टिट्यूट कर देंगे कि 9y-4/11 ठीक है इज इक्वल टू जरा 5y है एज इट इज़ प्लस 15 एज इट इज़ ठीक है आज 18 इधर हो जाएगा माइनस का ठीक है इस तो बाद देखो 6 की अगर ना कटिंग होंगी कटिंग कर देनी है फिलहाल नहीं हो रही तो 6 में असं इदा ही ब्रैकेट के नाल मल्टीप्लाई करेंगे 6 नूं करेंगे 9 नाल मल्टीप्लाई बन जाएगा 54y 6 नूं करेंगे 4 नाल मल्टीप्लाई एज ठीक है तो 9 6 54y 6 नूं 4 नाल भी करना मल्टीप्लाई बन जाएगा 24/11 इज इक्वल टू 5y 15 विचों 18 माइनस करेंगे माइनस द 3 ठीक है अच्छा उस तो बाद देखो हम ये दोवें अनलाइक टर्म्स ने तो यह सबट्रैक्ट नहीं हो सकदियाँ ठीक है तो कॉन्सटेंट विचों कॉन्सटेंट वाला सबट्रैक्ट होगा तो वाई वाली टर्म चो वाई वाली टर्म प्लस माइनस होगी उस तो पहले 11 डिवाइड हो रहा इतने इन शिफ्ट करेंगे इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 54y-24 इज इक्वल टू 11 मल्टीप्लाई होएगा 5y-3 दे नाल मल्टीप्लाई कर लो 54y-24 इज इक्वल टू 11 इंटू 5 ये बन जाएगा 55y-11 × 3 33 ठीक है ये तुहाडियां दोवें साइड्स जिहड़ियां इन्हां विच वेरिएबल नूं सैपरेट कर लो ठीक है वाई वाली टर्म नूं इधर लै आओ कॉन्सटेंट नूं इधर लै लो ठीक है पहला तो इज इक्वल टू पा लो इतने इंप्लाइज इज इक्वल टू 55 इतनी रहेगा ठीक है अगर 54y है इन्हें इधर से आना शिफ्ट होना तो इधर आके माइनस हो जाएगा ये माइनस द 54y लेफ्ट साइड की बचेगा -24 ते 33 ने इधर आके प्लस द हो जाना प्लस द 33 ठीक है तो 33 विचों 24 माइनस हो जाएगा तो बचेगा 9 इज इक्वल टू 55 विचों 54 माइनस हो जाएगा तो बचेगा 1y तो y की वैल्यू कितनी आ गई 9 ठीक है ए वाई की वैल्यू असं इतने पुट कर देनी है ए वाली इक्वेशन एक्स फाइंड हो जाएगा उतों ठीक है दैन आओ ठीक है एक्स इज इक्वल टू 9 एज इट इज इन प्लेस ऑफ वाई आ वाई लिखा है इतने वाई की वैल्यू पुट कर देंगे कि 9 -4/11 ठीक है अच्छा उस तो बाद 9 9 81 मल्टीप्लाई हो रहे हैं -4/11 तो एक्स कितना आ जाएगा 81 चो 4 माइनस करेंगे 77/11 कटिंग हो गई 7 आंसर आ गया तो एक्स की वैल्यू आ गई 7 ठीक है तो वाई की वैल्यू आ गई 9 देयरफॉर फ्रैक्शन की आएगा फिर फ्रैक्शन फाइंड करनी सी ना सी फ्रैक्शन की इलैक्ट किया एक्स ओवर वाई ठीक है तो एक्स ओवर वाई मतलब 7/9 ये आऊगा आंसर ठीक है इस तो नैक्सट सम दिओ सम नंबर 5th 5 years hence the age of Jacob will be 3 times that of his son 5 years ago Jacob's age was 7 times that of his son what are their present age ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਜੈਕਬ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਸਨ ਦੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਏਜ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਲੈਟ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਇਨ ਦਾ ਸਮ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੈਟ ਕਰ ਲਓ ਲੈਟ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਏਜ ਆਫ ਜੈਕਬ ਐਕਸ ਮੰਨ ਲਿਆ
ठीक है, एंड लेट प्रेजेंट एज ऑफ हिज सन, सन दीज की नहीं माननी, वाई ईयर्स, ठीक है, ये प्रेजेंट एज है। हुण अकॉर्डिंग टू कंडीशन, अकॉर्डिंग टू कंडीशन, देखो कंडीशन दे जिहड़ी फस्ट कंडीशन आ इहदे विच 5 ईयर हैंस, मतलब अज तो 5 साल बाद, देखो विल भी कहने, विल भी मतलब कि आने वाले समय की गल की गई है, 5 साल बाद जिहड़ी जैकब की एज आ वह 3 टाइम्स होगी उदे सन की एज का, तो मतलब सानू पहले तो 5 साल बाद जिहड़ी एज आ वह फाइंड करनी पेगी। तो 5 ईयर्स हैंस मतलब 5 साल बाद जां 5 ईयर लेटर लिख सकते हैं, एज ऑफ जैकब, प्रेजेंट एज जैकब की एक्स आ, तो 5 ईयर लेटर कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस 5, 5 साल बढ़ जाएगी। इदा ही एज ऑफ हिज सन, प्रेजेंट एज उसके सन की वाई आ, तो 5 साल बाद कितनी हो जाएगी, वाई प्लस 5, ठीक है, 5 साल बाद दोवां की एज 5 ईयर इनक्रीज हो जाएगी। हुण कंडीशन की है गया, 5 ईयर्स हैंस द एज ऑफ जैकब, जिहदी गल हो रही है पहलां लिख लो, द एज ऑफ जैकब, एज ऑफ जैकब कितनी है, एक्स प्लस 5, 5 साल बाद की एज की गल की है, 5 ईयर लेटर द एज ऑफ जैकब विल बी, विल बी मतलब हैल्पिंग वर्ब आ गया उत्थे, इज इक्वल टू पा दो 3 टाइम्स, टाइम्स मतलब कि मल्टीप्लाई ब्रैकेट पा दो, 5 ईयर लेटर एज ऑफ जैकब विल बी 3 टाइम्स एज ऑफ हिज सन, सन की कितनी है, वाई प्लस 5। तो इदा असी स्टेटमेंट नू रीड कर करके जिहड़ी इक्वेशनज आ वह बना लवेंगे, ठीक है, एज ऑफ जैकब विल बी 3 टाइम्स एज ऑफ सन, 3 नू अंदर मल्टीपल लो ब्रैकेट दे नाल, एक्स प्लस 5 इज इक्वल टू बन जाएगा 3y प्लस 15, 3 नू y नाल करेंगे 3y, 3 नू 5 नाल करेंगे 15, ये 5 नू इधर शिफ्ट कर दो तो एक्स रह जाएगा लैफ्ट साइड, 3y प्लस 15 माइनस 5, 5 इधर आगे हो जाएगा माइनस का, तो इन दोनों माइनस कर लो, कॉन्सटेंट विचों कॉन्सटेंट माइनस हो जाएगा, तो एक्स इज इक्वल टू 3y, 15 जो 5 माइनस करेंगे प्लस 10। ये फस्ट कंडीशन तो असी एक्स की वैल्यू आ वो फाइंड कर ली फस्ट कंडीशन तो, ठीक है, उस तो बाद असी सैकेंड कंडीशन दे विच देखांगे की कह रहे हैं। सैकेंड कंडीशन इतनी शुरू होंगी है 5 ईयर्स अगो, जी कंडीशन आ सैकेंड कंडीशन अकॉर्डिंग टू कंडीशन, ये फस्ट सी, ठीक है, ये सैकेंड कंडीशन आ, सैकेंड कंडीशन विच गल की है 5 ईयर अगो की, 5 ईयर्स अगो मतलब कि 5 साल पहला, 5 साल पहला एज कि हो जाएगा, एज ऑफ जैकब, प्रेजेंट एज जैकब की एक्स आ, तो 5 ईयर्स अगो 5 साल पहला कि होगी, एक्स माइनस 5, 5 साल घट होगी तो माइनस कर दो। इदा ही एज ऑफ हिज सन, सन की एज कि होगी, वाई माइनस 5, सन की एज भी 5 ईयर लैस होगी प्रेजेंट एज के नालों, ठीक है। हुण देखो किदां बनावांगे कंडीशन, 5 ईयर्स अगो जैकब एज, जैकब की एज लिख दो, जिहदा नाम पहला आ रहा एज लिख दो, वॉज हैल्पिंग वर्ब आ गया इज इक्वल टू पा दो 7 टाइम्स, 7 टाइम्स जगह ब्रैकेट पा दो, एज ऑफ हिज सन, एज ऑफ हिज सन, 5 ईयर्स अगो द एज ऑफ जैकब वॉज 7 टाइम्स एज ऑफ हिज सन, ठीक है, अगेन ब्रैकेट के मल्टीप्लाई कर देंगे, इन प्लेस ऑफ एक्स, एक्स की जगह की जी वैल्यू असी फस्ट कंडीशन फाइंड की थी पुट कर दो 3y प्लस 10, एक्स की जगह पर फिल कर देंगे 3y प्लस 10, माइनस 5 उदा ही इज इक्वल टू 7y ना करेंगे 7y, 7 नू 5 ना करेंगे मल्टीप्ली 35, ठीक है। हुण सॉल्व करेंगे 3y एज इट इज, 10 विच 5 माइनस करेंगे 5 प्लस रह जाएगा, 7y एज इट इज, 35 एज इट इज, सैपरेट द वेरीएबल्स, वेरीएबल सैपरेट कर दो, 3y नू शिफ्ट करेंगे राइट साइड, ठीक है, तो 35 शिफ्ट करेंगे लैफ्ट साइड, कॉन्सटेंट कॉन्सटेंट वल, तो वेरीएबल वेरीएबल वल, इज इक्वल टू पा लो पहले 7y के 3y माइनस होएगा, तो 5 के
थर्टी फाइव प्लस होएगा। तो 5 प्लस 35 40 इज इक्वल टू 7y माइनस 3y 4y। ठीक है, 4 में शिफ्ट करेंगे पूरे 4 मल्टीप्ली हो रहे y ने देख डिवाइड हो जाएगा, तब y की वैल्यू हो जाएगी 40 बाय 4 इंप्लाइज y इज इक्वल टू 10। y लेट कीता सी एज ऑफ सन, सन दी कितनी आ गई 10 इयर्स। हुण ये y दी वैल्यू इथे पुट कर दो ये वाली इक्वेशन दे विच जिथे x दी वैल्यू फाइंड कीती हुई है। x इज इक्वल टू 3y एज इट इज, 3y इस जगह दे y दी वैल्यू 10 प्लस 10, 3 10 जा 30 प्लस 10 40। तो x दी वैल्यू होगी 40 ते y दी वैल्यू होगी 10। तो x सिलेक्ट कीता सी एज ऑफ जैकब, देयरफॉर एज ऑफ जैकब कितनी आ गई 40 इयर्स एंड एज ऑफ हिज सन एक्स मन्ने सी ना, तो एक्स कितना आया साडा वैल्यू, सॉरी वाई मन्ने सी, वाई कितना आया 10 इयर्स।